कबाड़ी के काम करता है आज से 20 साल का नींद के रहता है सारे बनाया लगा बनाया मतलब गरीब बनाया अच्छा मगर हमें कोई नोटिस कुछ मिलना ही नहीं आगे तोड़ साइड पे साइड कबाड़ी के काम करता है आज से 20 साल का नींद के रहता है सारे मगर हमें कोई नोटिस कुछ मिलना ही नहीं आगे रोने के बगैर हमें समझ आना चाहिए। आप बताइए साहब हमें ही बोल रहे जो 20 साल से हमें हर 15 से 20 साल हो गया हमें कोई नोटिस कुछ नहीं मिला यही हमारा रोने का बंद हमें कोई जगह नहीं है रहने का बंदोबस्त शहर में हम कहाँ जाके रहेगा हम परदेसी है सब हम तो ये गुजारिश कर रहे हैं। कितने सालों से आप यहाँ पे हैं? कम से कम 20 साल हो गए साहब मेरे को यहाँ रहते हुए। आप कितना रेंट भरते हैं जी आपके? और उसके बावजूद हमने दीवार ने गिरा दिया कि ये गाशराई है। अब उठे तो भागे, क्यों भागे? हमें बोल रहे हमारे ये कह रहे हैं कि उठ गए, ड्राइव की तो चले गए, मगर असल काम तो इन्होंने पेंडिंग रखा। अगर ये इलीगल जमीन है हमको प्रूव करके दीजिए ये इलीगल है, ये कैसे कह रहे हैं? कोई नोटिस नहीं दी गई। आज आ गए अचानक, हम भी मुलाजिम है, हम भी ड्यूटी में जा रहे थे, ये आ गए और जहाँ से ड्राइव करनी शुरू कर दी। हमारी जमीन वहाँ पर है, नहीं, जहाँ वहाँ पर दीवार दी गई है, फेंसिंग की गई है, उन्हें फेंसिंग, हाँ जिसमें डिमोलेशन की गई है। 72 का हमारे पास बाया है, 72 का बाबा साहब ने उसको खुद प्रूव करके रखा है। मिस्किन कोर बोल शख्स